कलर्स टीवी पर आने वाले मोस्ट पॉपुलर शो बैरिस्टर बाबू में इन दिनों एक हाई वोल्टेज ड्रामा चल रहा है, जहां पर कि आप सभी को देखने को मिल ही रहा होगा कि किस तरह से बटुक तोड़ता है बॉन्दिता की बैरिस्ट्री की ट्रॉफी। तो वहीं शो का अपकमिंग एपिसोड भी बेहद दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि आने वाले एपिसोड आने वाले ट्रैक में आप सभी को देखने को मिलने वाला है कि किस तरह से अब रंगे हाथों पकड़ लेगी बॉन्दिता बटुक को, और बॉन्दिता के सामने आ जाएगी बटुक की सारी सच्चाई। पता चल जाएगा बॉन्दिता को कि असल में बटुक तो खेल रहा था एक खेल, और इस शो में यानी कि शो बैरिस्टर बाबू में अब नहीं है अनिरुद्ध। ये सारा का सारा सच आ जाएगा बॉन्दिता के सामने। इसी के साथ बॉन्दिता को पता चल जाएगा कि असल में तो बटुक नहीं करता है बॉन्दिता को पसंद, बटुक केवल अपने बड़े भाई यानी कि अनिरुद्ध के बच्चे को बॉन्दिता से छीनना चाहता है। अब यहाँ पर देखना बेहद दिलचस्प होने वाला है कि आखिरकार क्या कदम उठाने वाली है बॉन्दिता।